खनि जिला तथा ओडिशार धनी जिला केन्दुझर जोड़ा खनि मंडल एठारे मुख्य व्यवसाय कहले खनिज परिवहन को ही बुझाए जो खनि अंचल प्राय 3500 ट्रक मालिकों समेत ड्राइवर और हेल्पर परिवार निजर जीविका निर्वाह करिथांती किंतु किछि दिन तले ट्रक मालिक संघ को किछि सूचना न दे चक्रांत क्रमे जजांग जेएसडब्ल्यू खनि बीआरपीएल प्लांट पर्यंत परिवहन भड़ा दर वृद्धि करने परिवर्ते ह्रास करा जायथिला जार विरोध करी तथा न्याय्य भड़ा दाबी को नहीं धारणारत ट्रक मालिकों उपरे मरणात्मक आक्रमण करा जायथिला। एहा विधायिका मीनाक्षी महंतଙ୍କ इंगितरे होइथिबार अभियोग करी ट्रक मालिक संघ पक्षरु चंपुआ विधायिका तांको स्वामी दियर और सहयोगी विरुद्ध बामेबारी थाना रे एतला दिया जायथिला किंतु किछि कार्यानुष्ठान न हेबारु संघ पक्षरु जोड़ा ठारे मशाल शोभायात्रा आयोजन करने सह विधायिका कुशपुतलिका दाह मध्य करा जायथिला। एही रैली रे हजार हजार संख्या रे गाड़ी मालिक ड्राइवर हेल्पर परिवार मध्य जोग देइथिले किंतु पुलिस प्रशासन पक्षरु अभियुक्तଙ୍କ विरुद्ध कार्यानुष्ठान तो दूरर कथा ओलटा बड़बिल एसडीपीओ तांको सुरक्षा कवच साजिथिबा परि गुरुतर अभियोग करछन्ती ट्रक मालिक माने। शेषे निराश होई पुणी थरे ट्रक मालिक संघ पक्षरु निज दाबी गुड़िक नहीं जजांग लौह खनिर फाटक सम्मुखें अनिर्दिष्ट काल पर्यंत धारणा दिजाइछि। तांकर दाबी गुड़िक है पूर्व निर्धारित परिवहन भड़ा प्रदान संघर सदस्यों आक्रमण अभियुक्त तुरंत गिरफ चंपुआ विधायिका कार्यानुष्ठान सह बड़बिल एसडीपीओ हिमांशु शेखर बेहेरा तुरंत बदली एवं गाड़ी मालिकों मगा जाउथिबा दादाबटी अर्थ बंद करने दाबी में विगत 4 दिन संघर सदस्य धारणा बसिथिले हैं वर्तमान सुधा कौनसी प्रशासनिक अधिकारी बा जनप्रतिनिधि माने सेठारे पहुंची नथिबार जणा जायछि। से दिन आम शांतिपूर्वक धारणा ये देलु आमर पूर्वतन निर्धारित रेट पर आम शांतिपूर्वक धारणा देवा सत सहित आम निज माटुआ मेम्बर गाड़ी को विद्रोह करूँ किंतु हठात जनरल ट्रांसपोर्ट महेंद्र महांती विभिन्न अश्लील भाषा गाड़ी सहित घासी पाण सहित ये जातिभेद भाव उठे तांकर जिते सब सहकर्मी सहित मत आक्रमण करते जहाँफल मुझे लहलुहान हो जाती से आम आज पुनर्बार धारणा देचु आमको न्याय मिलो आमको रेट मिलो से आम आज धारणा देचु यार एपर्यंत कौन पदक्षेप कई नहीं ना से आम अनिर्दिष्ट काल ये धारणा देवु। सभापति माइनिंग एरिया ट्रक ओनर एसोसिएशन सर देखो आपण मैंने तो किसी दिन पूर्वर ए विषय प्राय अवगत अच्छा आमर जो जेएसडब्ल्यू जजांग खनि ठारू बीआरपीएल को जो परिवहन होता से आमर पूर्व निर्धारित रेट को किसी ट्रांसपोर्टर कहले भूल हेबो माँ लॉजिस्टिक एवं आपणकर जलहरी ट्रांसपोर्ट ये 2 जन ट्रांसपोर्ट विधायकर इंगित रे तार रेट को कमे दिले कमे देवा फल आम शांतिपूर्ण भाव में ये पूर्वर भी बसलु बसवा भितर तांकर चंपुआ एमएलए मीनाक्षी महांतर इंगित रे तांकर किसी गुंडा पठे आमर गाड़ी मालिक को मारात्मक आक्रमण करते किंतु आक्रमण करने सत्वे आम थाना 4टी एफआईआर देलु एफआईआर वर्तमान सुधा कौन कार्यानुष्ठान ग्रहण कले ना से आज पुणी आम 3 दिन है गत 28 तारीख धारणा रे बसचु जे पर्यंत आमर समस्त दाबी मानि नियंती से पर्यंत आमर ये धारणा रहिबो। आमर मुख्यतः 5टी दाबी रही गोटे प्रथम है कि आमर जहाँ पूर्वर निर्धारित रेट थिला से रेट गाड़ी वाला को प्रदान करा जाऊ। द्वितीयटी हूँ कि चंपुआ एमएलए मीनाक्षी महांतर जो गुंडा बाहिनी एठारे गुंडा बाहिनी जेते रखी गाड़ी मालिकों को आक्रमण कर दृढ़ कार्यानुष्ठान ग्रहण करा जाऊ। तृतीय हूँ जुरुडी ट्रक ओनर एसोसिएशन नामक रे एक रजिस्ट्रेशन करी बाहर गाड़ी बाहर जिला बाहर राज्यर गाड़ी को मेंबर करी कम पैसा रे परिवहन कार्य लगई एवं प्रत्येक खणिरू जोर जबरदस्ती गाड़ी मालिकों 100-200 टंका दादाबटी जो आदाय करूँ बंद करा जाऊ एवं एथिरे आमर चंपुआ विधायिका मीनाक्षी महांत इंगित रे जो प्रशासनिक अधिकारी सब काम करुँच दृढ़ कार्यानुष्ठान ग्रहण करा जाऊ। हाँ एसडीपीओ बदली आम दाबी करूँ कहीं एसडीपीओ विधायिका इंगित रे सब काम करूँ ये सब। मु पिंटू सिंह माटुआ मेंबर गाड़ी मालिक
आमर सप्ताह बेसी होगा आम धरनार प्रदर्शन बसु आमर जो मन इच्छा रेटा घटे दी जहाँ डीजल प्राइस एत हाई खेला तापर आमर गाड़ी रेट कम करदे आमर गोटे माटवा मेम्बर को माड़ होता दोषी बिना पर्यंत गिरफ्त कराई नहीं ये बाबद आम धरना प्रदर्शन बसु एमएलए जो गुंडागर्दी चलती गुंडागर्दी केमती बंद करा जाओ और जो सपोर्ट कर प्रशासन से प्रशासन विरोध में फिर आमर गोटे जन आक्रोश रैली फिर बाहरी 3000 लोक नहीं इना पर्यंत से लेकिन आम दोषी को इना पर्यंत अरेस्ट कराई नहीं आमर दाबी अच्छे अति शीघ्र अरेस्ट करा जाओ गाड़ी वालार जो हक हो जो गाड़ी वालार रेट कटा होता से पुराना रेट दि जाओ पुराना रेट कि तो डीजल जिते कौन 70 टंका था से टाइम रेट दिया आज 100 टंका होगा रेट बढ़ई दि जाओ। केन्दुझर जोड़ारू खलानंद शर्मा रिपोर्ट ब्लैककेट न्यूज ओडिशा।